अच्छा तो मासी ये क्या बनाया आप? जादू का दरवाजा है। अच्छा तो ये जादू वाला दरवाजा है, इसे गुजरने के बाद वीडियो वायरल हो जाती है। इसमें से जो चीज गुजरेगी वो बड़ी हो जाएगी। अच्छा तो इस दरवाजे से गुजरने के बाद मैं भी बड़ा हो जाऊंगा। मासी मैं तो बड़ा नहीं हुआ, ये कैसा दरवाजा है आपका? मैं क्या बताऊं? ये दरवाजा काम नहीं करता आपका।